sense, as creative directors of the festival, I and Nirupam keep changing roles many times. But I'm really happy today that he decided to give this one to me. I'm honored to introduce this session and to introduce two poets that I have loved all my life in separate ways. जैसा आप सब जानते हैं, ये समन्वय के इस साल के सबसे ज़्यादा इंतज़ार किए गए सत्रों में से एक है. इश्याम हमारे साथ हिंदी और उर्दू के, बल्कि कहना चाहिए हिंदुस्तानी के, दो महबूब शायर हैं. मैं आमंत्रित करता हूँ गुलजार साहब को और केदार जी को कि वो मंच पर आए. ऐसे सेशन को संचालित करना बहुत आसान भी है. आपको वक्ताओं का परिचय नहीं देना पड़ता, उनको सारी दुनिया जानती है. और एक अच्छी बात आज, एक ख़ास बात आज शाम ये भी है कि गुलजार साहब की किताब बोसकी का पंचतंत्र को अभी पवन वर्मा साहब हमारे बीच मौजूद हैं, वो और केदार जी मिलकर रिलीज़ करेंगे. लेकिन उससे पहले मैं पवन जी को इन्वाइट करता हूँ कि वो आके किताब के बारे में कुछ कहें. मुझसे कहा गया कि गुलजार साहब की जो अभी शाया होने वाली किताब है उसके बारे में बोलूं, वो तो मैंने अभी तक देखी नहीं है. अभी मुझे एक झलक दिखाई दी, क्योंकि वो अभी नई नई किताब निकली है, बोसकी का पंचतंत्र. पर गुलजार साहब के बारे में बोलने के लिए कि मुझे कोई भी कोई कमी नहीं होती, क्योंकि आई फील ही इज़ वन ऑफ द ग्रेटेस्ट poetic giants of contemporary India. This is a book which is going to be launched now, जो उन्होंने अपनी पुत्री बोसकी के लिए जब वो छोटी थी कहानियों के रूप में, पंचतंत्र के रूप में वो लिखते थे, उनको जिनको एकत्रित करके ये किताब निकली है. But what is the range of his writing? And over the years, as I have come to know him, translated him, worked with him, understood him, there are three or four things about Gulzar Sahab which, to my mind, are quite remarkable. Firstly, I think he has evolved over a period of time, ek naya genre in poetry, which overarches, जो सम्मिलित करती है अपने आप में हिंदी, उर्दू, हिंदुस्तानी. वो जो एक बहुत क्लिष्ट हिंदी और उर्दू के बीच में खाई थी, वो पट गई है उनकी राइटिंग के साथ. द सेकेंड थिंग इज, और आप इसको गौर कीजिएगा, क्योंकि वन वी रीड इज पोएट्री वन गेट्स वेरी मूव्ड, मे नॉट कॉन्टेम्पलेट इट. इट इज नॉट राइम्ड पोएट्री नेसेसरी. The challenge of writing blank verse but retaining the power and potency of a poem that stays with you long after you've read it, it's a far greater challenge, because there is no safety net of rhyme and meter. Thirdly, jab bhi aap padhe filmon mein to aap sunte hi hain unki kitabein jo hai poetry ki, which are quite remarkable. What shocks me always is the kind of imagery he uses. Ek rozmarra ke ehsaas ko wo kis tarah se pesh karte hain aur uska thought aur imagery ka kya juxtaposition hota hai. Ek minute ke liye aapke samne wo khaka ban jata hai. So the imagery. The fourth is the range of his writings. Now today's book launch will show you the children's books, poetry, short stories, theater, novel. It's amazing. And it goes on and on. Film scripts. So the overall oeuvre of his writing is huge, and this book is a very interesting book because it illustrates this. एंड लास्टली अबाउट गुलजार साहब, जो मुझे कहना है कि वो तराशते हैं लाइन को. ही इज अ क्राफ्ट्समैन.
He is a craftsman of the literary word. So anybody who believes that writing poetry of this quality is a sudden random inspiration based on some talent, they are very wrong. It's an art of chiseling, of sculpting, of meditating on the written word, of bringing it, molding it, making it conform to the exact thought you wish to convey. That is the power of his word. He has experimented with writing for 50 years of his life now, and the most recent Ran Triveni, agar aap kabhi padhe dekhein, it's one aspect of that experimentation. So mujhe badi khushi hai ki main kitab ke bare mein to nahi do shabd aapke bare mein bol saka, kitab bhi. Thank you so much. किताब लाने के लिए मैं उनके प्रकाशक श्री अशोक माहेश्वरी जी को आमंत्रित करता हूं कि वो भी मंच पर आए। नहीं, वो क्लासरूम में खड़े होना अच्छा लगता है जहाँ उस्ताद बैठे हों, गुरु बैठे हों, केदारनाथ सिंह जी जैसे महाकवि के साथ बैठना आसान नहीं है। एक तो थोड़ा सा वक्फा मिल जाएगा, मुझे डिस्टेंस मिल जाएगा और आप लोगों के सामने जरा खड़े होके बात करना। तो मैं बात अब शुरू क्या करूं, एक तो ये कि मैं इसी किताब के बारे में एक तो ज़रा सा एक दो लफ्ज़ बता देता हूं जहां से शुरुआत हुई है कि वो बच्चों की ज़बान सीखना बड़ा मुश्किल काम है, तो इसलिए उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप अपने बच्चे से जब एक साल का है तो कैसे बात करते हैं, जब वो तीन साल का है तो कैसे बात करते हैं, जब पाँच साल का है तो कैसे बात करते हैं, फिर सात साल का। तो उस कोशिश में मुझे मालूम था कि मेरी बच्ची ये जो बड़ी हो रही है, मुझे हर साल इसके बर्थडे पर एक किताब लिखनी है। तो मैंने पंचतंत्र को वर्स में लिखना शुरू किया। एंड विनोद जी, खैर मकदम है आपका। और तो वो सीखता रहा जबान और उस तरह से उस वर्ष में, और फिर स्कूलों में बच्चों के लिए हमारे यहाँ है नहीं कि जो स्टेज कर सकें स्कूलों में, तो उसके लिए वो एक किताब जमा हो गई। पर साहब, ना तो ज़बान बदलती है ना जनरेशन्स चलती रहती हैं, ज़बान भी बदलती रहती है, तो शायद वो ज़बान मैं आज के बच्चे के लिए इस्तेमाल करूं तो आपको लगे ये उस बच्चे को लगेगा पुरानी है ना। मैं अगर आज उससे कहूं कि देखो बेटा, चांद में बुढ़िया जो है वो बैठी चरखा काता करती है, तो मुझे कहेगा आपने बताया नहीं, नहीं तो मैं आर्मस्ट्रांग से कहता कि मिल के आती। तो आज के बच्चे तो बहुत आगे निकल गए। सो मुझे एक दफ़ा फिर से वो कोशिश जारी है अब मेरे ग्रैंडसन नवासे के साथ, जो इस वक्त तीन साढ़े तीन साल का है, कि भाई अब मैं उसके लिए शुरू करूं ताकि फिर से मैं सीखूं। आप बच्चों से सीखते हैं, सीख के तब बताते हैं उन्हें कि क्या इसका इस्तेमाल क्या है, तो सीखना तो आपको पड़ता ही है। तो ये एक हिस्सा है ज़बान का, ये किताब उसी में शायद उसी में, बल्कि एक और किसी दिन आपके हाथ पड़ जाएगी वो किताब भी, कि बच्चों को हिंदी सीखनी हो तो कैसे सीखनी है, लेकिन बड़े होके अगर आपका कहीं इश्क पड़ जाए किसी हिंदी जानने वाली लड़की से तो हिंदी कैसे सीखेंगे, तो फिर वो बर्फ और बिल्ली तो नहीं काम आएगा है ना। तो उसके लिए वो हिंदी फॉर हार्ट एक और छोटी सी किताब तैयार की। तो ये वो सारी अटकल पच्चू सी चीज़ें हैं जो मैं करता रहता हूँ। पवन जी को लगता है कि मैं बहुत काम करता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ ये है कि वो लुढ़काने वाली बात है, मैं उतना ही करता आया हूँ। भाषा अपने आप में जिस तरह से बदलती है, अगर आप उसके साथ साथ रवां हैं और उसके साथ साथ उसका बदलता हुआ रूप देख रहे हैं, तो अपने आप में बड़ी दिलचस्प चीज़ है किसी भी भाषा के बारे में, क्योंकि कोई भी भाषा जो ज़िंदा है वो स्टैटिक नहीं हो सकती, वो रवां रहेगी और वो बदलती भी रहेगी। आज मैं एक क्वाइट एन एंटीक पीस आया, तो आप मुझे एंटीक पीस कह के कहीं
بیچ بھی سکتے ہیں, لیکن یہ کہ میں اس زبان کو بدلتے ہوئے دیکھتا رہا ہوں. آتے ہوئے 47 سے لے کے 47 میں جس وقت ہم جو اردو اور ہندی اسکولوں میں پڑھ رہے تھے اور جو بولتے تھے عام زبان میں, روزمرہ کی زبان میں, 50 سال کے بعد, 60 سال کے بعد آج جو ہندی اور اردو بولی جا رہی ہے وہ نہیں ہے. وہ یقیناً بدل رہی ہے اور یہ زبان کی پروگرس ہے, وہ بڑھت ہے کسی بھی زندہ زبان کی, زندہ بھاشا کی, کہ وہ کیسے بدلتی ہے اور اس میں کیسے باہر کے دوسرے تاثرات, دوسرے انفلوئنسز کیسے اس کے اوپر کام کرتے ہیں. اردو جو ہم یہاں پر آج بولتے ہیں وہی اردو جب پاکستان میں بولی جاتی ہے تو اس کے شیڈز الگ ہو گئے ہیں. ان پر پشتو, سندھی, بلوچی اور پنجابی خاص طور پہ ان کے اثر پڑ رہے ہیں ہمارے اوپر, دوسری یہاں کی زبانوں کے, جس میں میں بڑی اچھا لگے گا کہتے ہوئے کہ نارتھ ایسٹ کی زبانوں کے بھی اگر اثر اس میں شامل ہوں, جیسے خاصی کا سن رہا تھا میں, تو خوبصورت لگتا ہے کہ ہندوستانی کس طرح سے اپنی بھاشاؤں سے, بولیوں سے کس طرح وہ الفاظ اٹھاتے ہیں, اٹھاتی ہے ہماری زبان اور کس طرح پنپتی ہے, بڑھتی ہے. میں اس لیے اسے ہندوستانی کہتا ہوں, میں نے بلکہ کتابوں میں لکھا بھی, اپنی کتابوں میں ہندوستانی کے نام کتاب کو منسوب کیا, صرف اس لیے کہ ہندی جو آپ ایک جگہ ہندوستان میں, ایک طرح کی ہندی نہیں بولی جاتی, ایک طرح کی انگریزی نہیں بولی جاتی, ایک طرح کی اردو نہیں بولی جاتی, پنجابی نہیں, گجراتی نہیں, مراٹھی نہیں, وہ بدلتی رہتی ہے علاقوں کے ساتھ. تو اسے ہندوستانی کہتے ہوئے بڑی آسانی ہوتی ہے کہ میں لکھنؤ میں بیٹھ کے ہندوستانی ایک اور طرح بولتا ہوں, دکن میں جا کے اور طرح سے بولتا ہوں, اور وہی اردو ہے اور اسی وہی زبان بدلتی چلی جاتی. اس لیے ہندوستانی کہہ دینے میں بڑی آسانی ہوتی ہے, اور میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ زبان جو بول چال میں استعمال کرتا ہوں اسے اسی طرح سے شاعری میں استعمال کیا جائے. یہ ضرور ہے ایک چیز کا اعتراض جو میں کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ کہ اسے ہنگلش مت بنائیے. وہ جیسے مجھ سے, میں آج ذکر کیا تھا ہندو کالج میں اسٹوڈنٹس کے ساتھ, تو ایک اسٹوڈنٹ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آج کل آپ لیرکس میں انگلش ورڈز بہت زیادہ یوز کرتے ہیں, تو میں نے ان سے کہا میں ذرا ایک دفعہ دوبارہ کہیے تو کہ آپ نے ایک جملے میں کتنی ہندی بولی اور کتنی انگریزی بولی ہے, آج کل لیرکس میں آپ انگلش ورڈز بہت زیادہ یوز کرتے ہیں. تو یہ زبان عام ہو گئی, تو کم سے کم اس زبان کو تو آپ اپنے لیے سدھار لیجئے, تاکہ ہندی بولیے تو خوبصورت زبان ہے, آپ ہندوستانی بولیے, اردو بولیے, آپ کی زبان بڑی خوبصورت ہے, انگریزی بڑی خوبصورت زبان ہے, انگریزی سے کوئی بغض نہیں, کوئی اعتراض نہیں, لیکن انگریزی کی اپنی خوبصورتی ہے تو اسے اس طرح سے انگریزی میں بولیے نا, انگریزی میں بات کیجیے. لیکن یہ کہ آپ ہندی کی بھی بے عزتی کریں اور انگلش کی بھی بے عزتی کریں, یہ ذرا ناجائز بات ہے. میں بھاشا کا یہ, اگر اس پہ کچھ الفاظ اور کہنے ہوں تو میں یہاں سے شروعات کرتا ہوں. میں کیدارناتھ سنگھ جی سے کہوں گا کہ وہ اپنی رائے دیں. شکریہ. یہاں پہ یہ کیا ہو, یہ تو مشکل ہو جائے گی پڑھنے میں, یہ بتائیے. نہیں نہیں, اس بات نہیں بھائی, اگر وہاں روشنی ہو تو اور پڑھ سکتا ہوں جا کے, اگر وہاں کوئی دقت نہ ہو تو آئی کین میک اٹ. وہاں نہیں ہو سکتا, سر آپ کے پاس مائک ہے اور یہ مائک یہاں لگا ہے, کرے گا. ہاں بس آپ یہیں سے کریں. سارے ہندوستان میں گھوم گھوم کے پڑھتا رہا ہوں, پر جیسی مشکل آج محسوس کر رہا ہوں وہ ویسی کبھی نہیں کی تھی. ایک اسٹار کے ساتھ پڑھنا ایک گستاخی بھی ہے, پر گلزار صاحب کو اتنا پیار مجھے ملا ہے
कि मैं अभिभूत होकर जब मुझसे कहा गया गुलजार साहब को साथ पढ़ना है तो मैंने चुपचाप इसको स्वीकार कर लिया। आज मेरे साथ बैठा हुआ हूँ। मैं इनको एक बड़े फिल्मकार और एक बड़े फिल्म गीतकार के रूप में जानता हूँ और उसकी कीमत को भी जानता हूँ। बहुत बड़ी दुनिया है उसकी। इनकी शायरी भी मैंने पढ़ी है और कभी कभी आश्चर्य होता है कि कितनी आसानी से एक ऐसी ज़बान में जो सबकी ज़बान बन जाती है, जहाँ कम्युनिकेशन की कोई प्रॉब्लम आड़े आती नहीं। ये बड़ी बड़ी एक सिद्धि जिसको कहते हैं हमारे यहाँ, एक बहुत बड़ी जिसको पुराने लोग साधना कहते थे, उसके बाद ऐसी ज़बान आती है कि उसमें बात करो, एक कहे और दूसरा समझे। तो ये ज़बान का कमाल है इनका। मुझे हफीज जालंधरी का शेर याद आता है कि हफीज अपनी बोली मोहब्बत की बोली, न हिंदी न उर्दू न हिंदुस्तानी। तो ये मेरा ख्याल कि ये आइडियल है, ये आदर्श है गुलजार साहब का, जो भाषा में और अपनी पूरे लेखन में गद्य में भी वो इस्तेमाल करते रहे हैं और एक बहुत बड़े पाठक समुदाय तक पहुँच सके हैं। ये बहुत बड़ा कमाल अपने आप में उपलब्धि है। मैं कहूँगा, मैं जानता हूँ कि इतने सारे लोग बैठे हुए हैं, इनमें अधिकांश गुलजार साहब को सुनने आए हैं और उनको ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दिया जाए, इसलिए मैं दो एक चीज़ें जो यहाँ पढ़ने की हिम्मत कर रहा हूँ वो पढ़ूँगा। अभी मेरे सामने जो पहली कविता है वो एक पोस्ट कार्ड के बारे में है। डाकिया आया, आपको पोस्ट कार्ड दे गया। पोस्ट कार्ड ये खुला है इसलिए खतरनाक है, खतरनाक है इसलिए सुंदर। इसे कोई भी पढ़ सकता है, वह भी जिसे पढ़ना नहीं सिर्फ छूना आता है। इस पर लिखा जा सकता है कुछ भी, बस एक ही शर्त है कि जो भी लिखा जाए पोस्ट कार्ड की अपनी ज़बान में लिखा जाए। असल में यह कबूतरों की किसी भूली हुई प्रजाति का है, जो भूल गया है अपना गुटरगूँ। इसका रंग तुम्हारी त्वचा के रंग से बहुत मिलता है, पर नहीं, तुम दावा नहीं कर सकते कि जो तुम्हें अभी अभी दे कर गया है डाकिया वो तुम्हारा और सिर्फ तुम्हारा पोस्ट कार्ड है। पोस्ट कार्ड का नारा है, पोस्ट कार्ड का नारा है लिखना, असल में दिखना है समूची दुनिया को, जिसमें अंधे भी शामिल हैं। एक कोरा पोस्ट कार्ड खुद एक संदेश है, मेरे समय का सबसे रोमांचक संदेश। उस आदमी को देखो जो सड़क पार कर रहा है, जो सड़क पार कर रहा है, वो कहाँ से आ रहा मुझे नहीं मालूम, जाएगा कहाँ ये बताना कठिन है, पर इतना साफ है कि वह सड़क के इस तरफ खड़ा है और उस तरफ जाना चाहता है। उसका एक पांव हवा में उठा है और दूसरा उठने का इंतज़ार कर रहा है। जो उठा है मैं सुन रहा हूँ, वो दूसरे से कह रहा है जल्दी करो, जल्दी करो, ये सड़क है। और सड़क एक ऐसी चीज़ है मित्रों जो हमेशा वहीं पड़ी रहती है, और चूंकि वो हमेशा वहीं पड़ी रहती है इसलिए हर आदमी को हर बार नए सिरे से पार करनी पड़ती है अपनी सड़क। तो वो आदमी जो सड़क पार कर रहा है, हो सकता है 3737वीं बार पार कर रहा हो फिर वही सड़क, जिसे कल वो फिर पार करेगा, और हो सकता है अगले असंख्य वर्षों तक वो बार बार उसी को और सिर्फ उसी को पार करता रहे। देखो, हाँ देखो,
वो अब भी वहाँ खड़ा है उत्सुक और नाराज, वो अब भी वहाँ खड़ा है उत्सुक और नाराज, और ये मुझे अच्छा लग रहा है। मुझे आदमी का सड़क पार करना हमेशा अच्छा लगता है, मुझे आदमी का सड़क पार करना हमेशा अच्छा लगता है, क्योंकि इस तरह एक उम्मीद सी होती है कि दुनिया जो इस तरफ है शायद इससे कुछ बेहतर हो सड़क के उस तरफ। एक का कहा गया कि दो या तीन कविताएं पढ़ूं उसके बाद हम सब सुनेंगे गुलजार साहब। हम आपको सुनने के लिए दांत, वो मेरा दुखता हुआ दांत था, दांत वो मेरा दुखता हुआ दांत था जिसे उस चीनी डॉक्टर ने निकाला और रख दिया मेरे सामने। मैंने गहरे संदेह से देखा अपने दांत को, फिर उसे छुआ मानो जांचने के लिए क्या ये मेरा दांत है। अच्छा, मैंने फिर से छुआ ये जांचने के लिए कि क्या ये मेरा दांत है। फिर एक सहज आत्मीयता से मैंने उसे रुमाल में लपेटा और रख लिया जेब में। रास्ते भर सोचता रहा क्या करूं इसका, किसी पीर या पैगंबर का नहीं, एक मामूली आदमी का मामूली दांत था वह। याद आया कहती थी दादी, टूटे हुए दांत को गाड़ देना चाहिए किसी नाली के पास की घास की जड़ में, वो फिर से उगाएगा। मैंने दादी का स्मरण किया जैसे चांद में बैठी हुई बुढ़िया का स्मरण, और दांत को गाड़ दिया घास की एक घास की जड़ में। जानता हूँ वह कभी नहीं उगेगा, जानता हूँ वह कभी नहीं उगेगा। वैसे भी अब 65 के पार हूँ और मेरे सारे भ्रम एक एक कर टूट चुके हैं। फिर भी कभी भूले भटके जब उधर से गुजरता हूँ तो एक बार झांक कर ज़रूर देख लेता हूँ कि कहीं मेरा दांत उग तो नहीं रहा। गुरु के सामने बैठ के कैसे पढ़ा जाता है, याद होता आपसे, ये आपसे सीखूंगा। एक नज़्म पेश करता हूँ, देखिए याद। मैं जानता हूँ कि सेंध लगती है मेरी नज़मों में रोज ही, और चुराने आता है कोई मेरा छुपा खजाना। वो घर के पीछे से वो सेंध लगा लेना, दीवार तोड़ के काट के आना। मैं जानता हूं कि सेंध लगती है मेरी नज़मों में रोज ही, और चुराने आता है कोई मेरा छुपा खजाना। मैं पिछले मौसम के खुश्क लम्हों को सब्ज पत्तों से ढांप देता हूँ, मैं पिछले मौसम जी के खुश्क लम्हों को सब्ज पत्तों से ढांप देता हूँ। फिर भी कोई नकब लगाता है मेरे शेरों में, और लफ्ज़ों की आड़ में रखी मेरी बातें चुराता है और जताता भी है। ये नक्श उसके हैं, मैंने उसके लिए कही थी ये सारी नज़में। फिर भी कोई नकब लगाता है मेरे शेरों में, और लफ्जों की आड़ में रखी मेरी बातें चुराता है और जताता भी है। ये नक्श उसके हैं, मैंने उसके लिए ही लिखी थी सारी नज़में। वो जा चुका,
और जताता भी है। वो जा चुका फिर भी जानता है कि जब गया था वो मेरे घर से तो उसकी परछाई साथ उठकर नहीं गई थी। वो जानता है फिर भी कि जब गया था वो मेरे घर से तो उसकी परछाई साथ उठकर नहीं गई थी। वो देखता है कहाँ पे रखता हूँ तय करके मैं दिन पुराने, लपेट कर मैं कहाँ छुपाता हूँ रातें जो खर्च कर चुका हूँ, कहाँ पे काफूर डालकर बंद रखता हूँ मैं उदासी अपनी। वो देखता है कहाँ पे रखता हूँ तय करके मैं दिन पुराने, लपेट कर मैं कहाँ छुपाता हूँ रातें जो खर्च कर चुका हूँ, कहाँ पे काफूर डालकर बंद करके रखता हूँ मैं उदासी। वो शख्स सब जानता है, शायद इसीलिए ही चुराता रहता है मेरे शेरों से अपना माजी। वो अपने जुमला हकूक महफूज कर रहा है, वो अपना कॉपीराइट जमा कर रहा है। वाह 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 वाह। एक शेर नज़्म और पेश करूँ, इजाजत। घने जंगल में था मैं, वक्त शायद मुझसे पीछे रह गया था या कहीं आगे निकल के जा चुका था, तो मेरे पास नहीं था। घने जंगल में था मैं, ये निकल गया है मेरा ख्याल है, लगा दिया। अब वहीं जाना पड़ेगा बिना वहां गए। मैं ये मैं घास की जड़ में लगा दूं, उगेगा। मुझे लगा मेरा दांत गिर गया। घने जंगल में था मैं, वक्त शायद मुझसे पीछे रह गया था या कहीं आगे निकल के जा चुका था। अकेला था मैं, कोई रास्ता भी पास से गुजरा नहीं था। हवा की सांस फूली सी मुझको सुनाई दे रही थी, गुलाबी शाम पेड़ों से लिपटती भागती हंसती हुई, और दिन ताकुब कर रहा था। वो शाम जो दौड़ी जा रही है और उसके पीछे पीछे दिन भाग रहा है। हवा की सांस फूली फूली सी मुझको सुनाई दे रही थी, गुलाबी शाम पेड़ों से लिपटती भागती हंसती हुई, और दिन ताकुब कर रहा था। मुझे धक्का दिया दिन ने, मेरे ऊपर से गुजरी शाम मुझ पे पांव रख के। घने जंगल में मैंने दौड़ते देखा था दोनों को, उड़ाकर धूल मेरे सामने गुम हो गए थे वो शाम और दिन। मुझे धक्का दिया दिन ने, मेरे ऊपर से गुजरी शाम मुझ पे पांव रख के। घने जंगल में मैंने दौड़ते देखा था दोनों को, उड़ाकर धूल मेरे सामने गुम हो गए थे। वहीं पत्तों पे एक पायल मिली थी और उसके कान का मुद्रा, परिंदे चाय मगोइयां कर रहे थे जब नहा धोकर सुबह फिर घर से दिन निकला। नज़्मों ही की एक और नज़्मों ही के बारे में एक और नज़्म, इजाज़त। कभी कभी जब मैं बैठ जाता हूँ अपनी नज़मों के सामने निस्फ दायरे में, ये हाफ सर्कल में, कि मिजाज पूछूं कि एक शायर के साथ कटती है किस तरह से, आप तो गुजारा कर लेते हैं शायर के सामने बैठ के, ज़रा नज़मों से पूछूं कि तुम्हारा गुजारा कैसा होता है मेरे सामने, अपनी नज़मों का सामना तो करके देखें। कभी कभी जब मैं बैठ जाता हूँ अपनी नज़मों के सामने न्यू निस्फ दायरे में, मिजाज पूछूं कि एक शायर के साथ कटती है किस तरह से, वो घूर के देखती हैं मुझको, सवाल करते हैं उनसे मैं हूं या मुझसे हैं वो। नज़्म का अपना हक है पूछने का। वो घूर के देखती हैं मुझको, सवाल करती हैं उनसे मैं हूं या मुझसे हैं वो। वो सारी नज़्में के मैं समझता हूं वो मेरे जीन से हैं, लेकिन वो यूं समझती हैं कि उनसे है मेरा नाक नक्शा। ये शक्ल उनसे मिली है मुझको, मिजाज उनसे मिला है मुझको, ये मेरी नज़्में कुछ यूं समझती हैं।
वो यूँ समझते हैं कि उनसे है मेरा नाग नक्शा, ये शक्ल उनसे मिली है मुझको, मिजाज उनसे मिला है मुझको। मिजाज पूछूं मैं क्या कि एक नज़्म आगे आती है, छू के पेशानी मेरी पूछती है, बताओ अगर इंतशार है कोई सोच में, अगर कोई कन्फ्यूजन है, अगर कुछ बिखराव है। छू के पेशानी पूछती है, बताओ अगर इंतशार है कोई सोच में, तो मैं पास बैठूं, मदद करूं और बीन दूं उलझने तुम्हारी। उदास लगते हो एक कहती है पास आकर, उदास लगते हो एक कहती है पास आकर, जो कह नहीं सकते तुम किसी को, जिसे कुछ कहना है आपको, जो कह नहीं सकते तुम किसी को, तो मेरे कानों में डाल दो अपनी सरगोशियां, लेकिन अगर एक सुनेगा तो सब सुनेंगे। झड़क के कहती है एक नाराज नज़्म मुझसे, मैं कब तक अपने गले में लूंगी तुम्हारी आवाज की खराशें। हर वक्त झड़ते रहते हो समाज से, वक्त से। भड़क के कहती है एक नज़्म मुझसे, मैं कब तक अपने गले में लूंगी तुम्हारी आवाज की खराशें। एक और छोटी सी नज़्म कहती है, पहले भी कह चुकी हूँ शायर, चढ़ान चढ़ते अगर तेरी सांस फूल जाए, तो मेरे कंधों पर रख मैं कुछ बोझ उठा लूँ। वो चुप सी एक नज़्म पीछे बैठी, जो टकटकी बांध देखती है मुझे, बस न जाने क्या है कि उसकी आंखों का रंग तुम पर चला गया। अलग अलग हैं मिजाज सबके, मगर कहीं ना कहीं वो सारे मिजाज मुझ में बसे हुए हैं। मैं उनसे हूँ या मुझे ये एहसास हो रहा है, जब उनको तख्लीक दे रहा था वो मुझको तख्लीक दे रहे थे। वक्फा लूँ आपसे, नज़्म सुने कैदारनाथ सिंह जी से, नज़्म सुनेगा तो दम लें। मैं एक ऐसी नज़्म पढ़ना चाहता हूँ जो जिसका जिक्र गुलजार साहब ने मुझसे पहली बार किया था, यानी कि ऐसी नज़्म जो इन्होंने कहीं पढ़ी थी और उनके दिमाग में टिक गई थी, रह गई थी। मैंने ढूंढ कर निकाल लिया उसे। आप रास्ते से गुजरते हो तो कई बार रास्ते के किनारे कोई गाड़ी लुढ़की पड़ी है, जी, जी, कोई ट्रक टूटा पड़ा है, याद ये होता है, टूटा हुआ ट्रक। मेरी क्या बात है, मैं पिछली बरसात से उसे देख रहा हूँ, वो वहाँ उसी तरह खड़ा हुआ, वो वहाँ उसी तरह खड़ा है टूटा हुआ और हैरान, और अब उससे अखुए फूट रहे हैं, अंकुर निकल रहे हैं। मैं देख रहा हूँ एक छोटी सी लतर स्टीयरिंग की ओर बढ़ी जा रही है, एक ज़रा सी पत्ती भोंपों के पास झुकी है जैसे वो उसे बजाना चाहती हो, एक बहुत महीन और बेआवाज सी ठोंक पीट लगातार जारी है समूचे ट्रक में, कोई नट खोला जा रहा है, कोई तार कसा जा रहा है, टूटा हुआ ट्रक पूरी तरह सौंप दिया गया है घास के हाथों में, और घास परेशान है पहिए बदलने के लिए। मेरे लिए सोचना कितना सुखद है कि कल सुबह तक सब ठीक हो जाएगा। अच्छा। मैं उठूंगा और अचानक सुनूंगा भोंपों की आवाज़, और घरघराता हुआ ट्रक चल देगा तिनसुकिया या दुलिया जान। शाम हो रही है यार, ये तो मुश्किल है। क्या हुआ? आवाज़ नहीं जी। ये मुश्किल तो आती रहेगी,
पर ये उसका समाधान है नहीं। शाम हो रही है, टूटा हुआ ट्रक उसी तरह खड़ा है और मुझे घूर रहा है। मैं सोचता हूँ अगर इस समय वो वहाँ न होता तो मेरे लिए कितना मुश्किल था ये पहचानना कि ये मेरे लोग हैं और वो मेरा शहर और वो मेरा घर। वाह, क्या बात। बहुत लंबी नहीं पर ज़रा सी लंबी शायद हो, इतनी लंबी नहीं कि आप सुन न सकें। चींटियों की रुलाई, पता नहीं किसी ने सुनी है या नहीं जी, वो भी रोती हैं। चींटियों की रुलाई सुनो, इस शहर को यहाँ से उठाओ और रख दो मेरे कंधे पर, मैं इसे कहीं ले जाना चाहता हूँ। मैं इसे ले जाना चाहता हूँ इस शहर से दूर, इस शहर को, जैसे गौरैया ले जाती है अपना दाना। सुनो, आज सुबह उठा तो आसमान मेरी खिड़की से इस तरह दिखा जैसे कोई तौलिया सूख रहा हो। क्या बात। कौवे की आवाज़ ऐसी सुनाई पड़ी जैसे भूप की आवाज़ हो। एक जाता हुआ वायुयान इस तरह दिखा जैसे वो आता हुआ वायुयान हो मेरी तरफ। सुनो, लगता है यह शहर अपनी जगह से खिसक कर किसी गलत अक्षांश पर आ गया है। बहुत अच्छा कि अपनी धुरी से उतर गए हैं इसके चक्के और अब इसने और अब इतने बड़े शहर में इतनी भी जगह नहीं जहाँ एक गर्भवती चींटी दे सके अपना अंडा। बाबा, सुनो, देर बहुत हो चुकी है, बस ज़रा हाथ बढ़ाओ और इस शहर को इसकी नींव की सारी ऊष्मा समेत यहाँ से उठाओ और रख दो मेरे कंधे पर। मैं इसलिए जाना चाहता हूँ किसी मैकेनिक के पास, और वो अगर न मिले तो किसी बूढ़े खपती के पास ही ले जाना चाहता हूँ इसे। सुनो, मुझे खपती बड़े काम के लगते हैं इन दिनों। नहीं, मुझे कोई भ्रम नहीं कि मैं इसे ढोकर पहुंचा दूंगा कहीं और, ये अपने किसी करिश्मे से बचा लूंगा इस शहर को। मैं तो बस इसके कौओं को, उनका उच्चारण, इसके पानी को, उसका पानीपन, इसकी त्वचा को, उसका स्पर्श लौटाना चाहता हूँ। मैं तो बस इसके कौओं को, उनका उच्चारण, इसके पानी को, उसका पानीपन, इसकी त्वचा को, उसका स्पर्श लौटाना चाहता हूँ। मैं तो बस इस शहर की लाखों लाख चींटियों की मूक रुलाई का हिंदी में अनुवाद करना चाहता हूँ। वाह, क्या बात। मैं तो बस शहर की लाखों लाख चींटियों की मूक रुलाई का हिंदी में अनुवाद करना चाहता हूँ। सुनो, क्या तुम सुन रहे हो उसे? वाह। अभी गुंजाइश है कल पढ़ने की? सुनिए ना, सुनाइए। सुन रहे हैं सारे के सारे, ऐसे ये स्पेल मत तोड़िए, बड़ा खूबसूरत तिलिस्मी स्पेल है। नक्शा इरशाद। मैं बाजार गया, मैंने बाजार में खरीदा एक नक्शा। मैं बाजार गया
मैंने बाजार में खरीदा एक नक्शा, नक्शे में बहुत कुछ था जिसे मैं जानता नहीं था, इसलिए उसे ले आया घर और टांग दिया दीवार पर। अब मेरा घर भरा भरा लग रहा था। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वाह वाह। जैसे नक्शा पृथ्वी को ले आया हो मेरे घर में। मैं खुश था नक्शे में, क्योंकि मैंने देखा वहाँ इतनी जगह थी, इतनी अकूत और अपार जगह कि मैं उसमें सदियों तक रह सकता था अपने पूरे कुनबे के साथ। मुझे आश्चर्य हुआ, मैं इतने दिनों तक बिना किसी नक्शे के जीता रहा। अच्छा, बहुत अच्छा। फिर नक्शा जैसे कोई किला हो, मैं उसमें घुसा। एक किसान का बेटा मैं सुबह से शाम तक भटकता रहा नक्शे में। मैं वहाँ घूमा गडरियों के पीछे पीछे और युद्ध के मैदानों में, नदियों की याददाश्त में खोया रहा मैं। मैं वहाँ लेटा रहा अरारात के पत्थरों पर और मिस्र के घोड़ों की टापों के नीचे पड़ा रहा मैं। वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत। मैंने वहाँ बहुत फिर से पढ़ी है ये। फिर नक्शा जैसे कोई किला हो, मैं उसमें घुसा। एक किसान का बेटा मैं सुबह से शाम तक भटकता रहा नक्शे में। मैं वहाँ घूमा गडरियों के पीछे पीछे और नदियों की याददाश्त में। मैं वहाँ लेटा रहा अरारात के पत्थरों पर और मिस्र के घोड़ों की टापों के नीचे। वाह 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 वाह, मैंने वहाँ बहुत कुछ देखा। पर नक्शे में अपने ही घर की दीवार पर टंगे उस विशाल नक्शे में मुझे नहीं मिला अपना ही घर। नक्शे में कोई राजा नहीं था, पर उसकी अनुपस्थिति टहल रही थी नक्शे में। वाह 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 वाह, बहुत सुंदर। इस बार सचमुच चाहता था कि मेरी बारी ना आए। फिर कुछ जिक्र नज्मों का है। जगह नहीं और डायरी में, एश्ट्रे जगह नहीं और डायरी में, ये एश्ट्रे पूरी भर गई है। जगह नहीं और डायरी में, ये एश्ट्रे पूरी भर गई है। भरे हुए हैं, भरी हुई है जले बुझे अद कहे ख्यालों की राख बू से। ख्याल पूरी तरह से जो के जले नहीं थे, मसल दिया या दबा दिया था, बुझे नहीं वो। भरी हुई है जले बुझे अद कहे ख्यालों की राख बू से। ख्याल पूरी तरह से जो कि जले नहीं थे, मसल दिया या दबा दिया, बुझे नहीं वो। कुछ उनके टुर्रे पड़े हुए हैं, बस एक दो कश हीले के कुछ मिसरे रह गए थे। ये एस्ट्रे पूरी भर गई है। कुछ ऐसी नज़में जो तोड़कर फेंक दी थी उसमें कि धुआं ना निकले। कुछ ऐसी नज़में
कि तोड़कर फेंक दी थी उसमें कि धुआं ना निकले, कुछ ऐसे अशार जो मेरे ब्रांड के नहीं थे। वो एक ही कश में खास कर ऐश्ट्रे में घिस के बुझा दिए थे। इस ऐश्ट्रे में ब्लेड से काटी रात की नब्ज से टपकते सियाह कतरे बुझे हुए हैं। आप ऐश्ट्रे रख के उसमें डालते रहते हैं, कुछ भी फेंक देते हैं। इस ऐश्ट्रे में ब्लेड से काटी रात की नब्ज से टपकते सियाह कतरे बुझे हुए हैं। छिले हुए चांद की तराशें जो रात भर छील छील कर फेंकता रहा हूं। घड़ी हुई पेंसिलों के छिलके ख्याल की शिद्दतों से जो टूटती रही हैं। इस ऐश्ट्रे में हैं तीलियां कुछ कटे हुए नामों नंबरों की, जलाई थी चंद नज़में जिनसे। इस ऐश्ट्रे में हैं तीलियां कुछ कटे हुए नामों नंबरों की, जलाई थी चंद नज़में जिनसे। धुआं अभी तक दिया सिलाई से झड़ रहा है। उलट पुलट के तमाम सफ़ों में झांकता हूँ, कहीं कोई टुर्रा नज़्म का बच गया हो तो उसका कश लगा लूँ। तलब लगी है ये ऐश्ट्रे पूरी भर गई है, तलब लगी है ये ऐश्ट्रे पूरी भर गई। बहुत गंभीर हो गया है चलिए धीरे से उतरे। एक ऐसे ही छेड़ है छोटी सी, बदल के देखें तो रास्ता वहीं से आते हैं और जाते हैं हमेशा। बदल के देखें तो रास्ता वहीं से आते हैं जाते हैं हमेशा, वहीं से भेजता है ऐसा कहते हैं, वहीं से भेजता है ऐसा कहते हैं कि बिल्डर जिस तरह साइट पर वर्कर भेजता है, बुला लेता है जब उसकी दिहाड़ी खत्म होती है। बहुत से और भी सैयारे हैं इस कायनाती में, बदल के देखें कोई और मालिक जिंदगी का, कहीं पे और भी कोई खुदा होगा। चलो ना बदल के रास्ता देखें। हाँ, बहुत ही और भी, बहुत से और भी सैयारे हैं इस कायनाती में, बदल कर देखें कोई और मालिक जिंदगी का, कहीं पे और भी कोई खुदा होगा इस कायनाती में। एम्प्लॉयर बदल सकते हैं तो उसे भी तो बदल के देखें। दिनों की कुछ शनाख्त हैं कि दिन कैसे कैसे दिन गुजरता, तो हर एक दिन कुछ एक एक अलग से, जैसे खाली खूली एक डिब्बे की तरह पड़ा, ठोकरें खाते हुआ दिन गुजर गया है, गुजर गया है, निकल गया है। तो कई कई तरह के दिन गुजारे, दिन गुजारे कैसे कैसे और किस तरह से, दिन गुजारे कैसे कैसे किस तरह। खोटे सिक्के की तरह जो दिन कहीं चला नहीं और लौट कर भी मिला नहीं। कहते हैं खोटा प्रश्न फौरन आ जाता, पर ऐसा हुआ नहीं। खोटे सिक्के की तरह जो दिन कहीं चला नहीं और लौट कर मिला नहीं। एक दिन जो पहले ही से खस्ता था जब ओढ़ा था, शाम होते होते अपने आप ही उधड़ गया, एक वो दिन भी था। एक दिन जो पहले ही से खस्ता था जब ओढ़ा था, शाम होते होते अपने आप ही उधड़ गया। सांप अपनी केंचली उतार कर निकल गया, डस के एक और दिन गुजर गया। अच्छा, विनोद जी पेश कर रहा हूं। सांप अपनी केंचली उतार कर निकल गया, डस के एक और दिन गुजर गया।
सोने की अशर्फी की तरह खनकता आया था, हाथ मलते मलते मैल की तरह उतर गया। पुराने कागजों में एक अधूरी नज्म की तरह पड़ा मिला था एक दिन, पुराने कागजों में एक अधूरी नज्म की तरह पड़ा मिला था दिन। तिड़की मटकी जिसको तिड़क गई है उसमें, जिसमें क्रैक आ गया है, तिड़की मट्टी बूंद बूंद बह गई, कतरा कतरा दिन गया। तिड़की मटकी, तिड़की मटकी बूंद बूंद बह गई, कतरा कतरा दिन गया, कितनी देर थामता मैं ओख में, उंगलियों के पोरों से फिसल गया। थोड़ा सा बाकी है, एक दिन दो एक एक पुराने कोट की दाई जेब में एक इलायची मिली। एक पुराने कोट की दाई जेब में एक इलायची मिली, महका महका सा कटा वो दिन, सर्दियों का दिन, पुरानी दोस्ती बहुत दिनों के बाद इस तरह गले मिली। एक पुरानी कोट की दाई जेब में जैसे एक इलायची मिली। एक पुराने कोट की दाई जेब में एक इलायची मिली, महका महका सा कटा था दिन, सर्दियों का दिन, पुरानी दोस्ती बहुत दिनों के बाद इस तरह गले मिली। जैसे एक पुराने कोट की दाई जेब में एक इलायची मिली, बेवजह से ही मगर भीगता रहा मैं सारा दिन, बेवजह से ही मगर भीगता रहा मैं सारा दिन, टूट के जो बरसा तो बरसता ही रहा वो दिन, भर गई थी छत मेरी शाम होते होते बारिशों के पानी की तरह ही बह गया, नज़्मों और शेरों की नालियों से बहते बहते खुश्क हो गया वो दिन, वो दिन, वो दिन भी बह गया। तो खत्म करेंगे फिर आप कंक्लूड कीजिए एक नज़्म से। मेरा ख्याल है केदारनाथ जी से एक नज़्म सुने फिर कंक्लूड करें। काजिश है कि एक नज़्म मैं और पढूं, ये तो हिमाकत नहीं करूंगा, कहूं कि खत्म है उसके बाद, लेकिन बातचीत भी शायद होनी है तो उसके बाद बातचीत की जा सकती है। कुछ कहा गया था कि शायद लोगों से बातचीत भी करनी है, कहा तो सामने अच्छा कोई नजर नहीं आता जो लोग हमें क्लासरूम में बिठा के चले गए आसपास कोई नहीं ये एक छोटी सी नज़्म है, विद्रोह, लेकिन वो विद्रोह नहीं जिसे हम लोग जानते हैं, उससे अलग। आज घर में घुसा तो वहां अजब दृश्य था। फिर से, आज घर में घुसा तो वहां अजब दृश्य था। सुनिए मेरे बिस्तर ने कहा, ये रहा मेरा इस्तीफा। अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत खूब। सुनिए मेरे बिस्तर ने कहा, ये रहा मेरा इस्तीफा, मैं अपने कपास के भीतर वापस जाना चाहता हूँ। मैं अपने कपास के भीतर वापस जाना चाहता हूँ, उधर कुर्सी और मेज का, उधर अलमारी में बंद किताबें चिल्ला रही थीं, खोल दो, हमें खोल दो, हम जाना चाहते हैं अपने बांस के जंगल, और मिलना चाहते हैं बिच्छुओं के डंक, जाना चाहते हैं अपने बांस के जंगल जी। और मिलना चाहते हैं अपने बिच्छुओं के डंक और सांपों के चुंबन से। वाह वाह। पर सबसे अधिक नाराज थी वह शाल, जिसे अभी कुछ दिन पहले कुल्लू से खरीद लाया था। बोली, साहब आप तो बड़े साहब निकले। साहब, फिर से पढ़ी।
मेरा दुम्मा भेड़ा मुझे कब से बिसूर रहा है, और आप हैं कि अपनी देह की कैद में लपेटे हुए हैं मुझे। वाह वाह। उधर टीवी और फोन का बुरा हाल था, जोर जोर से कुछ कह रहे थे वे, पर उनकी भाषा मेरी समझ से परे थी। अच्छा अच्छा। कि तभी नल से टपकता कि तभी नल से टपकता पानी तड़पा। अब तो हद हो गई साहब, अगर सुन सकें तो सुन लीजिए इन बूंदों की आवाज़ कि अब हम यानी आपके सारे के सारे कैदी आदमी की जेल से मुक्त होना चाहते हैं। वाह वाह। अब जा कहाँ रहे हैं, मेरा दरवाज़ा कड़का जब मैं बाहर निकल रहा था। वाह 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 वाह। क्या बात क्या बात क्या बात। बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत। अब बताइए क्या करना है आगे। कुछ सवाल अगर आप लोग चाहते हैं कि हो गया। अगर अनुमति हो तो कुछ सवाल ले लिए जाए। बातचीत अभी बची है। आए गुजार साहब आपसे क्या सुनाई नहीं दिया। आपसे एक कविता का और आपका टर्न बचा। ऐसा ही एक सवाल मेरे जहन में भी आया था। आप तो बहुत लोनली होंगे आजकल घर में। बिस्तर भी चला गया, कुर्सियां भी चली गई, टीवी से भी जी नहीं बहल सकता, नहा तो सकते ही नहीं, नल के पानी ने कह दिया। पतझड़ में जब पत्ते गिरने लगते हैं क्या कहते होंगे शाखों से। पतझड़ में जब पत्ते गिरने लगते हैं क्या कहते होंगे शाखों से। हम तो अपना मौसम जीकर जाते हैं, तुम खुश रहना, तुमको तो हर मौसम की औलादें पाल के रुखसत करनी होंगी। तो पत्ते आते रहेंगे जाते रहेंगे। क्या कहते होंगे शाखों से पत्ते पतझड़ में जब गिरते हैं। हम तो अपना मौसम जीकर जाते हैं, तुम खुश रहना, तुमको तो हर मौसम की औलादें पाल के रुखसत करनी होंगी। शाख की बारी आई थी जब कटने की तो पेड़ से बोली, खुद बोली थी, तुमको मेरी उम्र लगे, तुमको तो बढ़ना है और ऊंचा होना है, दूसरी आ जाएगी, मुझको याद ना रखना, और वो कहना चली गई। शाख की बारी आई जब कटने की तो पेड़ से बोली, खुद बोली थी, तुमको मेरी उम्र लगे, तुमको तो बढ़ना है और ऊंचा होना है, दूसरी आ जाएगी, मुझको याद न रखना। पेड़ जमीन से क्या कहता जब खोद खोद कर उसकी जड़ों के टांके तोड़े और जमीन से अलग किया। पेड़ जमीन से क्या कहता जब खोद खोद कर उसकी जड़ों के टांके तोड़े और जमीन से अलग किया। उल्टा जमीन को कहना पड़ा, याद है एक छोटे से बीज से तुमने झांक के देखा था जब पहली पत्ती आई थी। याद है एक छोटे से बीज से तुमने झांक के देखा था जब पहली पत्ती आई थी, फिर आना और मेरी कोख से पैदा होना, गर मैं बची रही।
हम सवाल जवाब ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास दो बहुत ही सॉलिड किस्म की फरमाइशें हैं। एक तो ये कि केदार जी से बनारस सुनी जाए, और दूसरी ये कि गुलजार साहब से सूर्य ग्रहण सुनी जाए। वो हो जाए तो फिर कुछ सवाल जवाब भी हो जाए। पढ़नी है बनारस, पढ़नी है। अरे मेरा होमवर्क क्या है इतना के बताइए ना, मुझे बता दीजिए। जब आप इतने अच्छे से मान ही रहे हैं तो सूर्य ग्रहण। हाँ सूर्य ग्रहण, सूर्य ग्रहण कहाँ है मेरे पास? आपके पास नहीं है? नहीं है इनके पास। रात में चल रात को सूर्य ग्रहण की बात करते हैं, बताइए। नहीं आप सुनाइए, बस बनारस सुनेंगे। मेरा होमवर्क माफ कर दिया। सर वो गुलजार साहब छोटी सी है, याद है कॉलेज के दिनों में पीछे की बेंच पे बैठ के? है आपके पास? याद है? जवानी कोई याद नहीं है, मुझे तो कॉलेज के दिन याद ही नहीं है। एक्चुअली थोड़ा सा मैंने झूठ बोला, स्कूल के बाद मैं तो गया ही नहीं कॉलेज तक। ये अफवाह किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी। नहीं नहीं आपसे ही सुनी थी। चलिए देखिए बनारस चलें, और बड़ी खूबसूरत नज़में, बहुत खूबसूरत नज़में, मैं गवाही देता हूँ। कल बनारस के लिए बचा के रखना चाहता था, क्योंकि बनारस जाना है कल, गुलजार साहब भी हमारे साथ जाएंगे। बनारस, इस शहर में बसंत अचानक आता है, और जब आता है तो मैंने देखा है लहरतारा या मनुआडे की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर, और इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। जो है वो सुबह गाता है, जो नहीं है वो फेंकने लगता है पचकियाँ। आदमी दशा समेत पर जाता है और पाता है घाट का अंतिम पत्थर कुछ और मुलायम हो गया है। सीढ़ियों पर बैठे बंदरों की आंखों में एक अजीब सी नमी है, और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन। तुमने कभी देखा है? तुमने कभी देखा है खाली कटोरों में बसंत का उतरना? ये शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता और खाली होता है ये शहर, इसी तरह रोज रोज एक अनंत शव ले जाते हैं कंधे अंधेरी गली से चमकती हुई गंगा की तरफ। इस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, धीरे धीरे चलते हैं लोग, शाम धीरे धीरे होती है। ये धीरे धीरे होना, धीरे धीरे होने की एक मध्यम लय दृढ़ता से बांधे है समूचे शहर को, इस तरह कि कुछ भी गिरता नहीं है, कि हिलता नहीं है कुछ भी, कि जो चीज़ दहाँ थी वहीं पर रखी है, कि गंगा वहीं है, कि वहीं पर बधी है नाव, कि वहीं पर रखी है तुलसीदास की खड़ाऊँ सैकड़ों बरस से। कभी सही सांझ बिना किसी सूचना के घुस जाओ इस शहर में, फिर से कभी सही सांझ बिना किसी सूचना के घुस जाओ इस शहर में, कभी आरती के आलोक में इसे अचानक देखो, अद्भुत है इसकी बनावट। ये आधा जल में है आधा मंत्र में, आधा फूल में है आधा शव में, आधा नींद में है आधा शंख में। अगर ध्यान से देखो तो ये आधा है और आधा नहीं है। वाह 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 वाह, क्या बात है। जो नहीं है, जो है वो खड़ा है बिना किसी स्तंभ के, पर जो नहीं है उसे थामे हैं राख और रोशनी के ऊंचे ऊंचे स्तंभ, आग के स्तंभ
और पानी के स्तंभ, धुएं के, खुशबू के, मनुष्य के उठे हुए हाथों के स्तंभ, किसी अलक्षित सूर्य को देता हुआ अर्घ्य, शताब्दियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा है ये शहर, दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर। वाह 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 वाह, क्या बात, क्या बात, क्या बात। अब क्या किया जाए? आप के साथ खत्म होगा। आप पढ़ना जारी रखें प्लीज, मैं आया बस। ये सुनी तो है आपने कई बार, एक दफा फिर से बर्दाश्त कर लीजिए। किताबें, किताबें झांकती हैं बंद अलमारी के शीशों से, किताबें झांकती हैं बंद अलमारी के शीशों से, बड़ी हसरत से तकती हैं, महीनों अब मुलाकातें नहीं होती। जो शामें उनकी सोहबत में कटा करती थीं, अब अक्सर गुजर जाती हैं कंप्यूटर के पर्दों पर। महीने महीनों उन किताबों से अब मुलाकातें नहीं होती। जो शामें उनकी सोहबत में कटा करती थीं, अब गुजर जाती हैं कंप्यूटर के पर्दों पर। बड़ी बेचैन रहती हैं किताबें, उन्हें अब नींद में चलने की आदत हो गई है। बड़ी हसर से तकती हैं जो कदरें वो सुनाती थीं, कि जिनके सेल कभी मरते नहीं थे, जो रिश्ते वो सुनाती थीं, वो सारे उधड़े उधड़े हैं। कोई सफ़ा पलटता हूँ तो एक सिसकी सुनाई लगती है, कोई सफ़ा पलटता हूँ तो एक सिसकी निकलती है। कई लफ्ज़ों के मानी गिर पड़े हैं, बिना पत्तों के सूखे टुंड लगते हैं वो सब अल्फाज, जिन पर अब कोई मानी नहीं उगते। कई लफ्ज़ों के मानी गिर पड़े हैं, बिना पत्तों के सूखे टुंड लगते हैं वो सब अल्फाज, जिन पर अब कोई मानी नहीं उगते। ज़बां पर जायका आता था जो सफ़ा पलटने का, ज़बां पर जायका आता था जो सफ़ा पलटने का, अब उंगली क्लिक करने से बस एक झपकी गुजरती है। बहुत कुछ तय बतय खुलता चला जाता है पर्दे पर, लेकिन किताबों से जो ज़ाती राबता था वो कट गया है। किताबों से जो ज़ाती राबता था कट गया है। कभी सीने पे रख के लेट जाते थे, कभी गोदी में लेते थे, कभी घुटनों को अपने रहल की सूरत बनाकर नीम सजदे में पढ़ा करते थे, छूते थे जबी से। वो सारा इल्म तो मिलता रहेगा आइंदा भी, मगर वो जो किताबों में मिला करते थे सूखे फूल और महके हुए रुके, मगर वो जो किताबों में मिला करते थे सूखे फूल महके हुए रुके, किताबें मांगने गिरने उठाने के बहाने रिश्ते बनते थे, उनका क्या होगा वो शायर नहीं। सवाल जवाब शुरू करेंगे, ये क्या करना है बताइए। दो सवाल ले लेते हैं। हाँ जी, दो सवाल ले ही लेते हैं। देख लीजिए, वक्त हो गया। गुलजार साहब, बड़ी हिम्मत करके ये सवाल पूछ रही हूँ आपसे, इसलिए पूछ रही हूँ कि आप कवि समुदाय की तरफ से इसका जवाब दे सकें शायद। सवाल ये है कि आसमान चीर करके कुछ नया दिखा सकते हो,
क्योंकि चांद तारों से अब ऊब आती है. तो ये जो कवि का जो फैसिनेशन होता है चांद से, ये क्यों है, कैसे है, इसका जवाब. इसका जवाब अगर मैं नज्म से दे दूं तो आपको बड़ी खुशी होगी. बिल्कुल बिल्कुल. कि ये कवि को ये आसमान तारे अजीब अजीब से क्यों लगते हैं और ये कैसे नजर आता है. मैं केदार जी, केदारनाथ जी आ रहे हैं, वो आ जाएं तो मैं फिर तशरीफ लाई. वो एक सवाल है एक लड़की का, बच्ची का, कि ये शायरों को ये सितारे और आसमान और ये सब कुछ अजीब अजीब से ये कैसे नज़र आता है, कैसे दिखते हैं. जी जी, मैं उसके लिए मैंने उनसे कहा मुझसे एक नज़्म सुन लीजिए. तो मैंने सोचा इस नज़्म में इसका जवाब है, अगर दे दें तो उससे. कुछ कुछ आपसे सहमत हूँ मैं, कुछ कुछ आपसे सहमत हूँ मैं, आपकी बातों से सहमत हूँ. आपका कहना ठीक है, शायद शायर ना होते तो कितने झूठे आदमी होते तुम. शायर ना होते तो कितने झूठे आदमी होते तुम. सामने आते ही पूछा था नए नए कुर्ते पे कहाँ से रंग लगा कर आए हो. देखा और ख्याल आया, हाँ साहिल पे गया था, वो सनसेट देख रहा था, वहाँ वही लगा है. क्या है, गिरा क्या आँख में ऐसे मसल रहे वो. जी वो छत पे था मैं, बिजली चमकी और एक रेजा रोशनी का ये दाई आँख के अंदर उड़कर चला गया है. पागलपन है, देर तलक कल देखा फलक को. पागलपन लगता है उनको, देर तक कल देखा फलक तो आंखें नीली पड़ने लगी हैं, रंग उतर आया है फलक का. उसका रंग कच्चा है, आसमान का रंग कच्चा है, आंखों में उतर आया. उंगली पर कुछ हुआ है क्या. हाँ हाँ, ओ रात को तारे गिनते गिनते उंगली जल गई, छाला पड़ गया. थैंक यू. जो जवाब सही. एक सवाल केवल एक सवाल और. ऐसा नहीं. तब अब मैं कुछ नहीं. जी यह एक नन्ही सी नज़्म मेरे सामने आकर मुझसे कहती है, मेरा हाथ पकड़कर मेरे शायर ला मेरे कंधों पर रख दिया, मैं तेरा बोझ उठा लूं. तो सर ये जो रिश्ता है, इस रिश्ते के बारे में कुछ बताना चाहे सर अब तो कुछ बात. जी अब उन्हीं से रिश्ता रह गया मेरा, आपसे तो ख़त्म हुए मुद्दत हुई. अब नज़मों के सहारे से ही उसी रिश्ते पे चल रहा हूँ. अब वही है जो हाथ भी पकड़ लेती हैं, मेरा बोझ भी उठा लेती हैं. कभी कभी वो थक जाएँ तो मैं उनको उठा लेता हूँ, गोद में ले लेता हूँ. जी
आखिरी सिरे पर आप मिलेंगे। मैं जहाँ पहुँचूँगा वहाँ तक और उसी वक्त पे पहुँचूँगा। वो वक्त पे आया मगर देर से आया। मुझे केदारनाथ जी से पूछना है सर। मैं भी बलिया से हूँ, आपके होम टाउन से। आपने बनारस में बहुत अच्छी नज्म लिखी है, क्या आपने बलिया के लिए कभी कुछ लिखने की कोशिश किया, लिखा है? हाँ, बलिया जाता रहता हूँ और बलिया से नाता है मेरा, वहीं पैदा हुआ। मैंने गांव पर कविता भी लिखी है, गद्दी में भी थोड़ा लिखा गाँव के बारे में। तो लेकिन अब बनारस तो बनारस है, बनारस में जैसी नज्म बन सकती है गाँव पर तो नहीं बन सकती। पर यह कि गाँव को छोड़ा नहीं है, लेकिन मैं उन जी उन थोड़े से लोगों में हूँ जो बार बार गांव जाता है और गांव से जुड़ा हुआ अपने को रखना चाहता है। गांव के मसायल भी जानता हूँ मैं। तो ये गांव पर, गांव आने पर मेरी एक नज्म है, सब वक्त होता तो सुनाता आपको। गांव आने पर अब कैसा लग, दिल्ली से गांव जाता हूँ तो कैसा लगता है, सुना दें प्लीज प्लीज प्लीज। नहीं आप प्लीज सुना दें। मेरा ख्याल है कि अब देर का प्लीज सुनाने वाला भी प्लीज प्लीज सुनाएं प्लीज प्लीज सुनाएं। अब वो मुझे नज्म खोजनी पड़ी कहीं किताब में ढूंढ। मांझी के पुल पर भी एक बहुत ही अच्छी कविता है। मांझी का पुल जी, मांझी का पुल गांव ही मेरा समझिए, उसके पास मेरा गांव है। वही सुना दें। ऐसा है, कल सुबह मैं बनारस जा रहा हूँ, बनारस के लिए कुछ नज्में रखना चाहता हूँ, वहाँ मुझे पढ़नी पड़ेंगी। वो बनारस रखा था और मांझी का पुल भी, लेकिन मैं गाँव पर जो नज्में पढ़ के समाप्त करता हूँ। अभी जो गांव की बात की आपने, दिल्ली से गांव जाने पर कैसा लगता है? यह अब मिल तो जाए, इसमें खोजनी पड़ेगी मुझे। गांव आने पर, दिल्ली से गांव आने पर, अब आ तो गया हूं पर क्या करूं मैं, अब कुछ मेरी जरूरत गांव में है नहीं। अब आ तो गया हूं पर क्या करूं मैं, एक बूढ़े पक्षी की तरह लौट लौट कर मैं क्यों यहां चला आता हूं बार बार। क्या दुनिया में ऊब उतनी ही पुरानी है जितनी धूप? ये हवा मुझे घेरती क्यों है, क्यों यहाँ चलते हुए लगता है कि अपनी सांस के अंदर के किसी गहरे भरे मैदान में चल रहा हूँ? कौन है ये लोग जो कि मेरे हैं? इनके चेहरों को देखकर मुझे अपनी घड़ी की सुई ठीक क्यों करनी पड़ती है बार बार? जो मेरे नहीं हैं आखिर वे भी तो मेरे ही हैं, चाहे जहाँ भी रहते हों। फिर क्यों ये जिद कि यही और सिर्फ यही मेरा घर है? अपनी सारी गर्द और गुबार के साथ अब आ तो गया हूँ पर ये कैसे साबित हो कि मैं इनकी आँखों में कोई तौलिया या सूटकेस नहीं, मैं ही हूँ? क्या करूँ कि लगे कि मैं इन्हीं में से हूँ, इन्हीं का हूँ, यही है मेरे लोग जिनका मैं दम भरता हूँ कविता में, और यही जो मुझे कभी नहीं पढ़ेंगे। छूलूँ किसी को, लिपट जाऊँ किसी से, मिलूँ मगर किस तरह मिलूं कि सिर्फ मैं ही मिलूं और दिल्ली ना आए बीच में? मुक्ति यार छोड़ो। वो मुझे खोजनी पड़ेगी कहीं,
दो चार मिनट लग जाए खामखा। बेहतर है कि देखो हम तो यहाँ वाले दिल्ली वाले हैं ओ लेकिन गुलजार साहब बार बार नहीं मिलेंगे जी, मैं जब ये कहते हैं मैं हाजिर हो जाता हूँ आपका ढूंढना तलाश। इसलिए इसके बाद अब कल मुझे भाग के गुलजार साहब मुझे सुबह फ्लाइट पकड़नी है तो अब छुट्टी चाहूँगा आप लोगों से, नज़में काफ़ी हो चुकी हैं। कॉन्टेम्प्रेरी पोएट्री के बारे में आप क्या सोचते हैं? जी उर्दू हिंदी दोनों मिला के बात करें, एक दो चार लफ्ज सवाल आपसे ही कब पूछा गया। हाँ सर, ये मैं आपसे आज की समकालीन कविता के संदर्भों पर बात करना चाहता हूँ कि आज ये आज के दौर में जो कविताएं लिखी जा रही हैं समकालीन कविता, उसको आप कैसे देखते हैं और उसकी पक्षधरता को आप किस रूप में व्याख्यायित करने की कोशिश करेंगे? जी मैं आज की शायरी बड़ी जिंदा शायरी है, बहुत जिंदा शायरी है, और ख़ास तौर पे अगर आप जिन्हें आप रीजनल लैंग्वेज कहते हैं वो तमाम के तमाम नेशनल लैंग्वेजेस हैं, अगर आप ख़ास तौर पे उन पर ध्यान दें और गौर करें। हिंदी उर्दू में भी नई नज़्म आज की नज़्म है, वो आज के मसलों को उनको छूती भी है, उनका जिक्र भी करती है। मैं क्योंकि हिंदुस्तान की तमाम भाषाओं में से कोशिश कर रहा हूँ एक कंपाइलेशन की, जिसकी किताब का जिक्र भी हो चुका है, और तमाम चाहता हूँ कि जैसे इंग्लिश एक लिंक लैंग्वेज बनी हुई है, मैं चाहता हूँ कि हिंदी उस तरह एक लिंक लैंग्वेज बने, और 24 से 28 स्क्रिप्ट्स के साथ हमारी ज़बानें, मैं उन सब पर ट्रांसलेशन कर रहा हूँ और लंबा काम है, शायद और एक साल लग जाए, लेकिन यकीन मानिए कि मैं शाम के सेशन में इसलिए शामिल हुआ था खासी के, क्योंकि सबसे ज़िंदा रेलेवेंट एब्सोल्युटली कंटेम्प्रेरी विद टाइम्स जो कविताएं आ रही हैं वो तमाम नॉर्थ ईस्ट से आ रही हैं, खास तौर पे वहाँ पे जद्दोजहद जिंदगी का बहुत कड़ा है, बहुत सख्त है, और वो लोग बड़ी ईमानदारी और ऑनेस्टी के साथ वहाँ पे वहाँ की जो कविताएं आ रही हैं, और मुझे उन तमाम जबानों को, बड़ी जबानें हैं सारी, मराठी है ट्रांसलेट कर चुका हूँ, बंगला ट्रांसलेट किया है और उड़ीसा ट्रांसलेट किया है, लेकिन जो शिद्दत उन जबानों में जो मणिपुरी खासी इन जबानों में जो आ रही हैं, वहाँ से जो नज़में आ रही हैं, अरुणाचलम से जो नज़में आ रही हैं, मुझे वो सबसे ज़्यादा तो शिद्दत से भरी हुई, ताकतवर और एब्सोल्यूट जिसे कहें कि आज की बात, आज की बात, आज की घटना लगती है, वो नज़में इतनी कंटेम्प्रेरी हैं। गुलजार साहब नमस्कार, मेरा नाम नितिन है। मेरा एक सवाल है, 2 साल पहले मैंने एक प्ले पढ़ा था वेटिंग फॉर गोडो, एंड जिन्होंने वो पढ़ाया था, लकीली मैम भी यहाँ पे बैठी हुई हैं, सुकृता पॉल कुमार, मैं उनका स्टूडेंट हूँ, एंड उस प्ले को पढ़ने के बाद मेरे पास जो क्वेश्चन आया वो था व्हाई डू आई एग्जिस्ट। हम लोग हर कोई एक स्क्रिप्टेड लाइफ जी रहे हैं, तो एक आपसे सवाल है कि आपने भी लाइफ में बहुत अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, बहुत आगे आए हैं आप, तो सेम क्वेश्चन टू यू, व्हाई डू यू एग्जिस्ट, व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ योर लाइफ, आप कैसे कैसे इस आपको ये आंसर मिला अभी तक? मैं तो इस आंसर को अभी तक ढूंढ रहा हूँ, व्हाई डू आई एग्जिस्ट। नहीं, आपसे तो मैं बहुत आगे हूँ, आपकी तो उम्र बहुत कम है, लेकिन मैं जिस उम्र पे आया हूँ वहाँ भी इसका जवाब नहीं मिलता, लेकिन इसकी राह मिलती है, और वो राह पे चलते रहना अपने आप में, उस सफ़र में रहना ही जवाब है, मंजिल का ठिकाना नहीं पता चलता कहीं भी, वो नहीं मिला। लेकिन आपको अगर ये मालूम है कि आप किस तरफ गामजन हैं, किस तरफ आप चल रहे हैं, मैं जितना जो भी लिखता हूँ या जो करता रहता हूँ, कोशिश ये होती है मैं अपने वक्त को दर्ज करता हुआ जाऊँ, क्योंकि ये वक्त यहाँ पे रुकने वाला नहीं है और यहाँ ख़त्म नहीं होने वाला, लेकिन अपने वक्त को उसे दर्ज करता रहूँ, ताकि मुड़ के देखो तो आपको ये दौर, जिस दौर में हम जी रहे हैं, हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, ये दौर आपके सामने और आने वाली नस्ल के सामने भी वो ज़िंदा हो, वो पढ़ सकें, उसमें रेफॉर्मेशन या उसे कहें कि मैं सुधार कर लूँगा, ऐसा नहीं है, लेकिन वो दर्ज ज़रूर करके जाऊँगा।
ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਦੇਸ਼ ਬਾਰੇ, ਅਨਡਿਵਾਈਡਿਡ ਪੰਜਾਬ ਬਾਰੇ ਜੇ ਕੋਈ ਨਜ਼ਮ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹੋਵਾਂ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ। ਅਨਡਿਵਾਈਡਿਡ ਪੰਜਾਬ ਬਾਰੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਬਾਰੇ, ਪੰਜਾਬ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਕਹਿਣਾ, ਕੁਛ ਨਜ਼ਮ ਕਹੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਹੇ ਬਤਾਏ ਤੋ। ਨਹੀਂ, ਸਵਾਲ ਕਿਆ ਹੈ? ਜੀ ਹਾਂ, ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਪਰ ਬਹੁਤ ਨਜ਼ਮੇ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਕਹਾਣੀਆਂ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਪਲੇਸ ਵੀ ਕੀਏ ਹੈ, ਔਰ ਮੁਸਲਸਲ ਪਲੇਸ ਕਰਤੇ ਰਹਤੇ ਹਮ ਜੋ ਸਲੀਮ ਆਰਿਫ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਬਾਕਾਇਦਾ ਲਿਖਤਾ ਆਇਆ ਹੂੰ। ਮੈਂ ਅਭੀ ਹਾਲ ਮੈਂ ਪਵਨ ਜੀ ਕੇ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਨਜ਼ਮ ਹੈ ਯੁਧਿਸ਼ਠਰ ਔਰ ਦ੍ਰੌਪਦੀ, ਉਸ ਪਰ ਵੀ ਇੱਕ ਪਲੇ ਕੀਆ ਹੈ। ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਪਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਸੁਬਹ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਆ ਇਸ ਬਾਤ ਕਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਲਿਖਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਸਮੇ ਇੱਕ ਤਕਲੀਫ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੂੰ। ਮੈਨੇ ਮਰਾਠੀ ਮੈਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪਰ ਇੱਕ ਦੋ ਅੰਕ ਦੀਵਾਲੀ ਨੰਬਰਸ ਐਡਿਟ ਕੀਏ, ਔਰ ਉਨਮੇ ਉਨਕੋ ਟੋਟਲੀ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਪਰ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਲਿਟਰੇਚਰ ਉਸਮੇ ਮਰਾਠੀ ਮੈਂ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਵਾਇਆ, ਔਰ ਉਸ ਮਰਾਠੀ ਮੈਂ ਉਸੇ ਛਪਾਇਆ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਇਹ ਜਾਣਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਉਰਦੂ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸੇ ਜੋ ਜ਼ਬਾਨੇ ਮੁਨਸਲਿਕ ਹੈ, ਜੋ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਾਂ ਬੰਗਾਲ ਸੇ ਜੋ ਜ਼ਬਾਨੇ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਵਹੀ ਕਿਉਂ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਪਰ ਲਿਖਤੇ ਰਹੇ? ਦੂਸਰੀ ਜ਼ਬਾਨੋਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਫਸਾਨਾ, ਕੋਈ ਨਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਤੀ, ਨਾ ਮਰਾਠੀ ਮੈਂ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਗੁਜਰਾਤੀ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਤੇਲਗੂ ਮੈਂ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਤਮਿਲ ਮੈਂ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਕੰਨੜ ਮੈਂ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਕਿਸੀ ਵੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੈਂ, ਨਾ ਮਲਿਆਲਮ ਮੈਂ, ਕੋਈ ਤੋ ਯੇ ਜੋ ਹਮ ਫਰੈਗਮੈਂਟਸ ਮੈਂ ਜੀਨੇ ਲੱਗੇ ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਜੋ ਹਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਪੂਰਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜੋ ਨਹੀਂ ਦੇਖਤੇ, ਹਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ ਜੋ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਹੁਆ ਹੈ ਵੋ ਪੰਜਾਬ ਔਰ ਬੰਗਾਲ ਕਾ ਨਹੀਂ, ਵੋ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕਾ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਹੁਆ ਥਾ, ਤੋ ਹਮ ਬਹੈਸੀਅਤ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਕੇ ਅਗਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ ਤੋ ਉਨ ਸਭੀ ਇਲਾਕੋਂ ਕੋ ਉਸ ਪਰ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਜੈਸੇ ਆਸਾਮ ਮੈਂ ਅਗਰ ਬਾੜ ਆਤੀ ਹੈ, ਆਸਾਮ ਮੈਂ ਤੁਗਿਆਨੀ ਆ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਫਲੱਡਸ ਆ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਵਹੀ ਲੋਕ ਜੋ ਉਸਸੇ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਵਹੀ ਵਹੀ ਇਲਾਕੇ ਲਿਖੇ, ਯੇ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੋਈ? ਮੈਂ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਮੈਂ ਰਹਤੇ ਹੂੰ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਸਾਮ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਲਿਖਤਾ? ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਰਹਤੇ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਤਾ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕੇ ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਮੈਂ ਕਿਆ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ? ਤੋ ਯੇ ਇੱਕ ਉਸਮੇ ਇੱਕ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ, ਜੋ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਬਾਂਟ ਲੈਣਾ ਚਾਹਤਾ ਥਾ ਕਿ ਯੇ ਦੁਵਿਧਾ ਜਾਂ ਯੇ ਤਕਲੀਫ ਮੁਝੇ ਹੋਤੀ ਰਹਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਆਪ ਕਿਆ ਕਹੇਂਗੇ ਜੀ? ਇਸ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਆਪ ਕਿਆ ਕਹੇਂਗੇ? ਆਪ ਆਏ ਤੋ ਸ਼ਾਮ ਹਸੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹਮਾਰੀ। ਸਰ ਇੱਕ ਸਵਾਲ, ਦੋਨੋਂ ਕਾ ਦੋ ਬਾਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਧੰਨਵਾਦ।